बोले तो नहीं बनाएंगे? तू जब डोके धरे धरे दूसरी डोके धरे धरे घूम सकते हो तो उसी के डोके में डोका बना, उसी के बदला मैं भी उसके साथ जाऊँगी घूमने ट्राइब को, फिर वहाँ मैं भी ट्राइब के पास जाऊँगी, खाना बनाते हुए छूऊँगी तो तार बोलेंगे। मेरे पास तो फ्लैट भी है।